जय गौ माता दोस्तों, जान लेते हैं कांकरेज गाय की पहचान। कांकरेज पशु की बहुत अच्छी शारीरिक बनावट होती है। यह अपने अर्धचंद आकार के सींगों के लिए जानी जाती है, जो इसे अत्यधिक खूबसूरती प्रदान करते हैं। दूसरी गायों के मुकाबले इनके सींग काफ़ी मजबूत और तीखे होते हैं। कांकरेज गाय भारतीय गायों में सबसे भारी नस्लों में से एक है। ये पशु अच्छा गर्मी, सहिष्णुता और कीट प्रतिरोधी माने जाते हैं।